एनवी रमना, हु इज द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, हैज सेड द ऑर्डिनरी इंडियन फील्स आउट ऑफ प्लेस इन अवर कोर्ट्स वेयर प्रोसीडिंग्स आर लेंदी, एक्सपेंसिव एंड इन इंग्लिश. बिसाइड्स दिस, द जजमेंट्स आर ईदर टू लॉन्ग और टेक्निकल और मैनेज टू बी द बोथ. According to Ramana, the need of the hour is Indianization of our legal system. For elaborating our legal system of India in bit detail, I would like to invite today's speaker, Mr. Vivek Raj from Dayal Singh College, University of Delhi, pursuing BA Honours in Political Science. Mr. Vivek, all the very best. Now the stage is all yours. Go ahead. Thank you so much. Let me begin by introducing myself. I am Vivek Raj and currently I am pursuing an Honours degree in political science from Dayal Singh College, University of Delhi. I will be talking about everything we have our Indian legal system, in which I'll try and cover all the different contours of our Indian legal system. Let me take you to the objective of the talk that I'm giving today here. Please, next slide, please. Yeah. So the objective of today's talk is I'll be talking about the evolution and genesis phase of Indian legal system and how it got into the current judicial caricature. I'll also take you through the issues and challenges of our Indian legal edifice. And I'll also talk about the current Indianization of Indian judiciary debate, the contemporary debate that is being in news again after the Malimuth Committee report. And I will also take up the important function of legal institution in our society through two of the anecdotes that I have with me. So next slide, please. Yeah. So the genesis part is beginning with the ancient times, and it is dated back before the Vedic period also. But before the Vedic period, the pattern of which our Indian legal system existed was little vague, and it was not even throughout the period. So we find some traces in Neolithic age to the Indus Valley civilization, but those traces are not documented or codified. But in Vedic period, we find a proper codification of those laws. And in those laws, we also see the germination of our Indian legal system. So Vedic period mein, we see that main idea of justice and law was given in terms of idea of dharma. So idea of dharma, manusmriti se liya gaya hai. Basically, what is dharma? So dharma generally means the principle of righteousness or duty, or principle of holiness, also the principle of unity. Yudhishthir says in his instruction to Bhishma that whatever create conflict is adharma, and whatever puts an end to that conflict and bring about unity and harmony is dharma. So you can see a correlation between the idea of dharma in ancient time and the idea of law in the concurrent phase. We can see that in the current modern times also, what does law says us to do? It says us to do certain things, and it says us to abstain from doing certain things. So you can also see a relation between the idea of dharma and the current legal system that we have. And also interestingly, if you notice, the motto of Supreme Court of India is Yato Dharma Tato Jay. Where there is dharma, there is victory. So you see, the ancient concept of dharma is very much prevalent in our current society as well. Moving ahead, we see how Brihaspati Smriti gives us the idea of hierarchy of court that was prevalent in those times. So there were courts, hierarchy of courts, as the courts were divided into different segments based upon the jurisdiction that they have. So in Brihaspati Smriti also we see the hierarchy of court, and in today's times also, moreover, the caricature or uska jo dhancha hai wo thoda sa badla hai, but the hierarchy of court ka jo concept hai wo Brihaspati Smriti se aaj ke samay mein bhi bahut much bahut zyada relevant hai. Moreover, moving ahead and talking about the concept of popular court and Sabha Smriti. So after the later Vedic period, we see the concept of popular courts and Sabha Smritis, in which people used to get organized, people used to sit together and talk about the localized issues, and uska nivaran kaise hoga, us cheezon pe bhi log baith ke baat karte the, aur usi ka ek transulent form hum dekh sakte hain local self governance ke roop mein, jo ki aaj bhi hamare samaj mein bahut zyada prevalent. Talking about Mauryan Empire,
So in Mauryan Empire, it consisted of a popular judicial system, and जो judicial system था उस समय में वो administrative level पे कई levels में divided था, और ये माना जाता है ancient times का one of the best judicial systems, because जो justice delivery system था वो बहुत perpetual था, और एक तरीके से it was into the grassroots levels of the period in the modern times. और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था मॉडर्न टाइम में कि जो जस्टिस डिलीवरी था वो एक हर एक इंसान को मिल रही थी. मोरोवर जब हम एंशियंट टाइम में देखते हैं कि जो हमारा लीगल सिस्टम है उसके टॉप लेवल पे किंग रहता है, इसलिए ऐसा इसलिए भी है क्योंकि मेडिवल टाइम एंड एंशियंट टाइम्स में आप ऐसा देखेंगे कि जो किंग है वो अपने आप को खुद एक टाइटल देते हैं, जिल्ले इलाही का, द शैडो ऑफ अल्लाह. सो जो लॉ भी है वो प्रोपेल करता है फ्रॉम टॉप टू बॉटम, इट प्रोपेल्स थ्रू किंग and it gets into different divisions in the society. Most important feature of ancient legal system was the idea of jury system. Wahan jury baithte the, and the judge was used to get advised and used to moderate the trial in those times. Halanki ancient times mein jo jury system tha wo ek कास्ट बेस्ड था, वो कास्ट के डिफरेंट कास्ट के लोग आते थे और वो जूरी सिस्टम में बैठते थे. लेकिन हम देखेंगे कि आफ्टर इंडिपेंडेंस भी जूरी सिस्टम हमारे इंडियन लीगल सिस्टम में रहता है, और कई इंपॉर्टेंट जजमेंट्स जो है वो जूरी डिलीवर करता है, और टिल के एम नानावती केस के बाद जूरी सिस्टम जो है वो इंडिया में हट जाता है, डिवॉल्व हो जाता है. और के एम नानावती केस वॉज वेरी लैंडमार्क केस, बिकॉज उसमें बहुत अच्छा एक जूरी का जजमेंट आता है. सो मूविंग अहेड टू द मेडिवल टाइम, मेडिवल टाइम शुरू होता है आफ्टर द डिफीट ऑफ पृथ्वीराज चौहान इन सेकेंड बैटल ऑफ ट्रायन, और उसके बाद हम देखते हैं एक स्लेव डायनेस्टी हमारे यहाँ आते हैं, और कई तरीके से जो है हमारा लॉ का सिस्टम इवॉल्व होता है, जर्मिनेट होता है. तो इसमें सल्तनत पीरियड में हम देखेंगे कि मिताक्षरा और दयाभागा दो स्कूल ऑफ लॉ हैं, वो कैसे प्रॉपर्टी ओनरशिप और सेसेशन की बात करते हैं, और कैसे आगे चल के मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ जो है वो 1956 जो हिंदू सक्सेशन एक्ट है उसका बेसिस बनता है. सो बेसिकली मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ पूरे भारत में पाया जाता था और पूरे भारत में उसका इम्प्लीमेंटेशन होता था, एक्सेप्ट ऑफ टू प्लेसेस ऑफ असम एंड बंगाल. और जो प्रॉपर्टी ओनरशिप और सक्सेशन है वो बाय बर्थ होता था, अगर आप जन्म लेते हैं तो आपके जो पिता की संपत्ति वो आप पे ट्रांसफर कर जाएगी, और बाय बर्थ इट वॉज देयर. और एक चीज और इम्पोर्टेंट है कि ये थोड़ा सा पेट्रिलिनियस था, मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ थोड़ा कंजर्वेटिव था, थोड़ा नैरो डाउन था. मोरोवर जब हम दयाभागा स्कूल ऑफ लॉ देखते हैं तो वो थोड़ा ज्यादा ओपन था, थोड़ा ज्यादा लिबरल था, और वुमेन को भी जो है प्रॉपर्टी का ओनरशिप और सेसेशन दिया जाता था. तो और लेटर हम देखेंगे कि 1956 का जो हिंदू सक्सेशन एक्ट है उसमें भी 2005 में अमेंडमेंट होता है और वुमेन को भी सेम राइट्स दिए जाते हैं एज अ मेल चाइल्ड. तो ये दो स्कूल ऑफ लॉ देखते हैं कि कैसे जर्मिनेशन होता है और कैसे धीरे धीरे आगे जाके हिंदू लॉ का बेसिस बनता है. मोरोवर व्हेन वी सी इस्लामिक लॉ, मोहम्मदन लॉ, सो द बेसिस ऑफ ऑल द इस्लामिक लॉज इज कुरान. कुरान पे ही बेस्ड होते हैं सारे इस्लामिक लॉ, और उसमें से हम जो उस समय मेडिवल टाइम में बहुत ज्यादा फेमस था वो हनफी स्कूल ऑफ लॉ था, जो कि सुनी सेक्ट का एक बहुत ही फेमस स्कूल ऑफ थॉट था. उसमें हम देखते हैं कि जजिया टैक्स जो है वो बहुत ज्यादा प्रेवलेंट था उस समय में, और वहां पे हम देखते हैं कि कैसे जो नॉन हिंदू जो नॉन मुस्लिम्स थे वो उनको टैक्स पे करना पड़ता था. और ये जो है हनफी स्कूल ऑफ लॉ धीरे धीरे आगे चल के कल्मिनेशन इसके और डिफरेंट थॉट्स इसमें जुड़ते जाते हैं, और कंटेम्प्रेरी टाइम में ये मोहम्मदन लॉ और जो इस्लामिक लॉ है उसका बेस बनता है. आगे हम लोग देखेंगे कि सल्तनत पीरियड में ब्रांचेस ऑफ लॉ एंड जुडिशियल सिस्टम हमें देखेंगे कि कई ब्रांचेज रहते हैं, कई डिवाइडेड सेगमेंट्स ऑफ जुडिशियल डिलीवरी सिस्टम हमें दिखता है, डिफरेंट ब्रांचेज में वो चीजें डिवाइड होती है. मुगल पीरियड में भी जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कोर्ट्स वे डिवाइडेड इनटू डिफरेंट फ्रेगमेंट्स. तो कोर्ट ऑफ रिलीजन हमें दिखेगा, कोर्ट ऑफ पर्सनल लॉ दिखेगा, कोर्ट ऑफ सेकुलर, कोर्ट ऑफ कॉमन लॉ एंड पॉलिटिकल ऑफेंसेस, ये सारे हायरार्की में हमको कोर्ट्स दिखते हैं. लेकिन
जब हम बात करते हैं इनका प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे, तो वो ऑर्गेनाइजेशन हमें नहीं दिख सकती, वो एडमिनिस्ट्रेशन, वो हायरार्की में हमें बहुत कमी दिखती है, और ये जो ग्रोथ भी होता है मेडिवल टाइम्स में वो बहुत ही ज्यादा अनइवन होता है। सो इससे हम देखते हैं कि मेडिवल टाइम का जो लीगल कैरिकेचर है वो यहाँ तक आता है। हालांकि थोड़ी सी अप्स एंड डाउन्स थे, डाउन्स ज्यादा कहूंगा मैं मेडिवल टाइम्स में, बट अब हम देखते हैं कि कॉलोनियल पीरियड में कैसे जो है हमारा लीगल सिस्टम फॉर्म होता है और कैसे आगे चल के वो चीजें डेवलप होती हैं। सो बेसिक जो कॉलोनियल पीरियड में था वो कॉमन लॉ सिस्टम था, जो कि आज भी यूके में फॉलो किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं यूके का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अनरिटन है, और वहाँ पे जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन के जो सेगमेंट्स हैं वहाँ के कल्चर, ट्रेडिशन, कस्टम्स, उन सारी चीज़ों से ड्रॉ किए गए हैं, और इसीलिए भी जो उनका कॉन्स्टिट्यूशन है दैट इज अनरिटन। सो हम देखेंगे कि कॉलोनियल पीरियड में सबसे पहला ट्रेस हमें मिलता है सूरत में, जब जहांगीर के परमिशन से वहाँ पे जब इंडस्ट्री सेटअप होती है और वहाँ पे कैसे वर्कर्स को गवर्न करने के लिए एक छोटा सा लीगल सिस्टम बनाया जाता है, और वो कैसे धीरे धीरे चल के आगे बहुत ही एक स्ट्रिंजेंट फॉर्म में हमारे सोसाइटी में रहता है। फिर हम देखते हैं कि मेयर कोर्ट स्टैब्लिश हो रहे थे इन द कॉलोनियल पीरियड, तो किंग जॉर्ज वन का ये इनिशिएटिव था ऑफ द मेयर कोर्ट। कोलकाता, मुंबई, मद्रास, इन सब जगह पे मेयर कोर्ट स्टैब्लिश हो रहे थे, तो बेसिकली डिवाइड टू डिसाइड द केस ऑफ बोथ क्रिमिनल एंड सिविल लॉज। तो उन दोनों केस को डिसाइड करने के लिए मेयर कोर्ट्स का हम लोग एस्टैब्लिशमेंट देखते हैं। सो वहां पे जब हम ये चीजें देखते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि व्हाट इज द डिस्टिंक्शन बिटवीन सिविल एंड क्रिमिनल लॉज। सो सिविल लॉ इज जनरली अ लॉ व्हिच डील्स विथ प्रॉपर्टी, हाउसिंग, डिवोर्स एक्सेट्रा, और यहाँ पे कंपनसेशन और डैमेजेस आप क्लेम कर सकते हैं इन सिविल लॉ। दूसरी ओर जब हम क्रिमिनल लॉ की बात करते हैं तो क्रिमिनल लॉ डील्स विद ऑफेंस दैट आर कमिटेड अगेंस्ट द सोसाइटी, सोसाइटी के अगेंस्ट जो भी, क्योंकि सोसाइटी का ये काम होता है, स्टेट का ये काम होता है कि हमें वो प्रोटेक्ट करे, हमारा जो डेवलपमेंट है वो स्टेट के हाथ में होता है। तो जो भी ऑफेंसेज सोसाइटी के अगेंस्ट, स्टेट के अगेंस्ट होते हैं उन्हें हम क्रिमिनल लॉ के कैटेगरी में देखते हैं, जैसे कि मर्डर हो गया, थेफ्ट हो गया, रेप हो गया, डकैती हो गया, ये सारे ये बेसिक डिवीजन है सिविल और क्रिमिनल लॉज। मोरओवर हम ये भी देखते हैं कि रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 आता है, जिससे सुप्रीम कोर्ट जो है वो कोलकाता में एस्टैब्लिश किया जाता है। और आप जब एनालाइज करेंगे प्रेजेंट डे सुप्रीम कोर्ट को और जो रेगुलेटिंग एक्ट से सुप्रीम कोर्ट एस्टैब्लिश हुआ था कोलकाता में 1773 में, उसमें बहुत ही ज्यादा सिमिलैरिटी है उनके फंक्शंस। सो और यही सुप्रीम कोर्ट आगे चल के कैसे दिल्ली में एस्टैब्लिश होता है और कैसे अपने फंक्शंस को डिस्पोज करता है वो हम ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द टॉक देखेंगे। और फर्दर कई डेवलपमेंट्स होते हैं, प्रिवी काउंसिल एक्ट, हाई कोर्ट एक्ट, तो ये सारे कई डेवलपमेंट होते हैं उसी टाइम में, आईपीसी, सीआरपीसी, सीपीसी, ये सारे एक्ट्स बनते हैं। सो मूविंग अहेड टू द फेज ऑफ पोस्ट इंडिपेंडेंस और आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग है, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बैठती है और वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमिंग होता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आफ्टर द ट्रांसफर ऑफ पावर एक्ट जो हमें मिलता है कि यू कैन हैव योर ओन कॉन्स्टिट्यूशन। तो हम देखते हैं कि हमारा जो संविधान है वो 2 साल 11 महीने और 18 दिन की कड़ी मेहनत के बाद एक संविधान बनकर आता है। बट हम जब अपने कॉन्स्टिट्यूशन को एनालाइज करते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारे जो लॉज हैं वो ब्रिटिश जो कॉलोनियल पीरियड के हैं उसी को एक तरीके से हमने अडॉप्ट किया है, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की बात की जाए। और मोरओवर हम जब देखते हैं कॉलोनियल लेगेसी को तो उसे भी हमने बहुत हद तक जो है उनके आर्किक लॉ को आज तक हमारे सिस्टम में है, वो जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट मैंने बताया, आईपीसी 1860 का इंडियन पीनल कोड, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, सीपीसी सिविल प्रोसीजर कोड, सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड और एविडेंस एक्ट, तो ये सारे जितने लॉज हैं वो आज भी हमारे सिस्टम में है। मैं ये नहीं कहूँगा कि दीज लॉज आर not well drafted or well codified and मतलब ये आज के जो concoction है हमारे society का उसमें सही नहीं बैठता, हाँ कुछ changes की जरूरत है, but these laws are very well defined and codified और बहुत अच्छे से इसमें far sightedness के साथ जो भी चीजें हैं वो दी गई हैं।
हाल ही में होम मिनिस्ट्री के अंदर भी कमिटी सेटअप हुई है जिसमें सीपीसी सीआरपीसी और इन चीजों में उसको वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में डालने की बात की गई है और इसमें चेंजेस की भी बात की गई है। और जब हम देखते हैं धीरे धीरे जैसे ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डेवलप होता है कई सारे अमेंडमेंट्स होते हैं और वन ऑफ द फेमस लैंडमार्क केसेस जो सुप्रीम कोर्ट देती है अपने 13 जज बेंच से वो केशवानंद भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला में आता है जहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन के बारे में बात की जाती है कि पार्लियामेंट कोई भी हिस्सा कहीं से भी कुछ भी अमेंड कर सकती है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक्सेप्ट द बेसिक स्ट्रक्चर और बेसिक स्ट्रक्चर में फिर थ्रू द कोर्स ऑफ टाइम थ्रू द जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट कई बेसिक स्ट्रक्चर में कई जो डिटेल्स हैं वो आते जाते हैं और चीजें ऐड होती जाती हैं। मूविंग अहेड हम देखते हैं कि जो कंटेम्प्रेरी जुडिशियल स्ट्रक्चर है और वो कैसा दिखता है। तो जो हमारे पास कंटेम्प्रेरी जुडिशियल स्ट्रक्चर है वो कुछ इस प्रकार से दिखता है जैसा आप स्क्रीन पे देख पाते हैं कि जो लोअर लेवल पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं सो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो होता है वो एक फाइलिंग कोर्ट होता है, वो एक ट्रायल कोर्ट होता है। यहाँ पे केस फाइल होते हैं। केस दो तरीके से फाइल हो सकते हैं। पहला, आपके साथ कोई भी क्राइम हुआ, आप सीधा गए थाने पुलिस स्टेशन, आप वहां जाके एक जीआर होता है जनरल रजिस्टर, वहां पे अपनी एफआईआर दर्ज कराते हैं, दैट इज द फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, और वहां से फिर वो आगे का प्रोसीजर पूरा ट्रायल जो है वो फिर कोर्ट में होता है। दूसरा तरीका होता है, आप एक कंप्लेन केस के थ्रू कोर्ट में आ सकते हैं, डायरेक्ट आप एक कंप्लेन फाइल कर सकते हैं सीजीएम के कोर्ट में, दैट इज चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, एंड वहां से सीजीएम डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ दैट ऑफेंस वो उस कोर्ट को डाइवर्ट करते हैं थ्रू डिफरेंट मजिस्ट्रेट दैट ही हैव अंडर हिम, दैट फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट और सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट और मुंसिफ वेदर द केस में भी। सो उसमें हम देखते हैं कि फाइलिंग और ट्रायल कोर्ट होता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। मोरोवर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है वो कई अदर फंक्शंस भी प्ले करता है, जैसे डीएलएमसी कमिटीज होती हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल मॉनिटरी कमिटी, जिसमें डिस्ट्रिक्ट जज जो है वो उस चीज को लीड करते हैं और पूरा एक मॉनिटरिंग होती है डिस्ट्रिक्ट की, कैसे सिक्योरिटी है, क्या चीजें की जरूरत है, तो ये सारी चीजें भी हम देख सकते हैं। और हाल ही में हम जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के फंक्शन को और एनालाइज करेंगे तो हम देखते हैं जस्टिस एट योर डोरस्टेप, जैसे मूविंग लोक अदालत और इन सब कॉन्सेप्ट से तो जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को और स्मूथ किया जा रहा है और उसको डिवॉल्व किया जा रहा है थ्रू डिफरेंट ग्रास रूट लेवल। जब हम बात करते हैं हाई कोर्ट की और सुप्रीम कोर्ट की तो हम देखते हैं कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक जो भी जजेस होते हैं वो सिर्फ जज होते हैं, बट जब हम हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लेवल पे आते हैं तो वो जस्टिस हो जाते हैं। सो देर इज अ डिस्टिंक्शन बिटवीन जज एंड जस्टिस। जस्टिस का हिंदी अगर रूपांतरण हम देखते हैं तो उसे कहते हैं न्यायमूर्ति। वट एवर यू से बिकम्स लॉ। सो न्यायमूर्ति, यू रिजेंबल लॉ। यहाँ पे जैसा कि निशांत सर भी बात कर रहे थे कैसे इंडिया में एक कल्चर डेवलप हुआ है, जैसा कि डीवाई चंद्रचूड़ भी कह रहे थे। सो वहां पे हम देखते हैं कि देर आर 25 हाई कोर्ट्स एंड हाई कोर्ट्स डिफरेंट ज्यूरिडिक्शंस में है, डिफरेंट स्टेट्स में है, और एक से ज्यादा स्टेट के लिए भी एक हाई कोर्ट है और उसके अंदर दो तीन यूनियन टेरिटरीज भी आते हैं। सो मोरओवर व्हेन वी सी दैट हाई कोर्ट का पावर रिट ज्यूरिडिक्शन में सुप्रीम कोर्ट से भी ज्यादा होता है और सुप्रीम हाई कोर्ट रिट इशू कर सकता है अंडर आर्टिकल 226 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। एंड जब हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की तो सुप्रीम कोर्ट कम्स एट द एपेक्स लेवल ऑफ द ज्यूडिशियल स्ट्रक्चर दैट वी हैव एंड सुप्रीम कोर्ट के पास ओरिजिनल एपेलेट एडवाइजरी रिट ज्यूरिडिक्शन अंडर आर्टिकल 32 ये सारी चीजें होती हैं। और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी होता है जो कि प्रेसिडेंस फॉलो करते हैं थ्रू आउट द लोअर लेवल कोर्ट्स जितने भी हैं वो हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को एक बेस मान के अपने जजमेंट्स में वो ऐड करते हैं और साइट करते हैं। मोरओवर हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत अच्छा फंक्शन है कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को मेंटेन करते रहना। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी वो चीज होती है, जैसे इनिशियली जब हमारा सुप्रीम कोर्ट फंक्शन करता था तो इसका जस्ट काम था इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ, बट व्हेन वी सी अपहेल्डिंग द वैल्यूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी तो हम देखते हैं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट डेल्व डीप इनटू द लेटर एंड स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड थ्रू द चेंजिंग एंड कंटेम्पररी टाइम्स उस चीजों को उस ढंग से पोर्ट्रे किया जाता है। जैसे कि हम देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का
केस का ऑर्डर आया था, जजमेंट आया था नवजीत सिंह जौहर में, जिसमें आर्टिकल सेक्शन 377 को डिक्रिमिनलाइज किया गया था। तो हम देखते हैं कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को भी अपहेल्ड किया जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अब हम बात करते हैं ट्रिब्यूनल्स की। तो ट्रिब्यूनल्स बेसिकली एडहॉक कोर्ट लाइक क्वाजी कोर्ट लाइक फंक्शंस करते हैं, और उनका भी जो फंक्शन है वो डिफरेंट लेवल्स पे डिफरेंट सब्जेक्ट स्पेसिफिक मैटर्स में होता है ट्रिब्यूनल्स का। और मोरोवर जब हम देखते हैं कि हाल के दिन में जो ट्रिब्यूनल्स हैं वो एक तरीके से बहुत ही ज्यादा उनकी जो फंक्शनिंग है उस पर रोक लग, मतलब उसे डिवॉल्व किया जा रहा है, क्योंकि इट सीम्स टू हैव लेस ऑफ एन इम्पैक्ट दैट यूजुअली जिस आइडिया के साथ ट्रिब्यूनल्स को लाया गया था, तो उसके पावर्स को हाई कोर्ट्स एंड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को दे दिया जा रहा है। अब हम बात करते हैं नालसा की, नेशनल अथॉरिटी, नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। सो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है जुडिशरी का, जिसमें हम देखते हैं कि नालसा जो है फ्री लीगल एड, लोक अदालत, मूविंग लोक अदालत, आपको कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है, आपके इलाके में आके जो आपका जस्टिस डिलीवरी है वो किया जा सकता है, और लीगल अवेयरनेस कैंप्स है जिससे लीगल एजुकेशन दी जाती है कई लोगों को ग्रास रूट लेवल पे, सो दैट हाउ दे कैन अप्रोच देयर राइट्स इन द कोर्ट्स। और इसका मोटो भी है एक्सेस टू जस्टिस फॉर ऑल। सो बहुत अच्छे तरीके से तीन लेवल पे नालसा भी है, नेशनल लेवल पे नालसा और स्टेट लेवल पे सालसा और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डालसा। तो ये बहुत ही अच्छा कैरिकेचर, और इसके माध्यम से हम ये भी देख सकते हैं कि कैसे जुडिशरी जो है एक एग्जीक्यूटिव फंक्शनरी के रूप में भी सोसाइटी में इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती है। मूविंग अहेड, अब हम बात करेंगे कि हाउ द डिबेट ऑफ इंडियनाइजेशन ऑफ आर जुडिशरी इज बीइंग टेकन अप by the sparking debate that was sparked by N.V. Ramanna. हालांकि जो इंडियनाइजेशन ऑफ जुडिशरी की बात है वो पहले भी थी हमारे उसमें, बट रिसेंट रिमार्क्स ऑफ N.V. Ramanna हैज अगेन प्रोपेल्ड इट टू द सोसाइटी। तो अब हम देखते हैं कि इसमें सबसे पहले हम मालीमत कमिटी की रिपोर्ट देखते हैं। मालीमत कमिटी 2000 में सेटअप हुआ था, और 2003 में अपनी रिपोर्ट के साथ मालीमत कमिटी आता है, जिसमें जुडिशियल रिफॉर्म्स की बात करते हैं। आज भी हमारे समाज में जब हम लोग बड़े बुजुर्ग से मिलते हैं और उनका पैर छू के आशीर्वाद लेते हैं, तो वो हमें यही बोलते हैं कि बेटा तुमको जिंदगी में कभी भी अस्पताल और कोर्ट ना जाना पड़े। तो ये दिखाता है, ये इट इज अ डायर कमेंट इन आवर सोसाइटी दैट हाउ कॉम्प्लेक्स, क्योंकि उस होराइजन में एक इंडिविजुअल, एक आम आदमी को उतनी समझ नहीं होती है जितनी होनी चाहिए। तो उस लोकलाइजेशन ऑफ जस्टिस डिलीवरी सिस्टम की बात करता है मालीमत कमेटी, और सीआरपीसी एंड अदर एक्ट को वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में लाने की बात करता है। मोरोवर जब हम देखते हैं लॉ कमीशन की रिपोर्ट भी, तो उसमें भी यही सारी चीजें आती है, वेदर इट इज लॉ कमीशन रिपोर्ट ऑफ 1958 और 64, हम देखते हैं एक लोकलाइजेशन ऑफ जस्टिस डिलीवरी सिस्टम की बात की जाती है, जिससे एक लिटिगेंट सेंट्रिक कोर्ट्स और जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड किया जाए, रादर देन जो एज ओल्ड हमारी सिस्टम थी मास्टर सर्वेंट की, क्योंकि उस समय ब्रिटिश एरा में मास्टर सर्वेंट के रूप में हम इन सारी चीजों को देखते थे, तो वो पूरा जुडिशियल कैरिकेचर भी उसी तरीके से था, तो उसमें भी चेंज की बात की जाती है। और जो लीगल जार्गन्स हैं उनको भी सिंप्लीफाई करने की जरूरत है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं अभी पिछले दिनों कोर्ट भी मैंने विजिट किया, तो मैंने देखा कि वहां पे जो लीगल जार्गन्स हैं वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स हैं, फारसी में है, उर्दू में है, और बहुत हैवी है। जैसे कि मैंने सुना इजलास के बारे में पहली बार, तो इजलास इज द पोडियम ऑन विच द जुडिशियल ऑफिसर सिट्स, ताजे राते हिंद दैट इज द आईपीसी, एंड मुदाले दैट इज द अक्यूज्ड। सो इन सारी टर्मिनोलॉजीज को वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में और उन सारी चीजों में देना चाहिए, जिससे जो आम जनता है उन तक ये सारी चीजें पहुंचे। मूविंग अहेड, अब हम बात करेंगे इश्यूज एंड चैलेंजेस that are attached to our Indian legal system. सबसे पहले मैं एक स्टोरी सुनाना चाहूंगा, जो कि एक बहुत एक सटायर है हमारे इंडियन लीगल सिस्टम पे, हमारे प्रोफेसर हमें हमेशा सुनाया करते थे, तो इट इज अ सटायर स्टोरी, आप सुनिएगा बहुत मजा आएगा। सो एक जंगल में पुलिस की रेड पड़ जाती है, और वहां से एक भैंस जो है वो जंगल से भागने लगता है शहर की ओर। भागते भागते वो शहर के नजदीक पहुंचता है, तो वो देखता है कि कुछ लोग वहां रहते हैं, तो कुछ लोग उससे पूछते हैं कि अरे तुम क्यों भाग रहे हो, एंड क्यों इतने जल्दी में दिख रहे हो, कहाँ जा रहे हो, इतना पसीना आ रहा है तुम्हें।
तो वो कहता है कि पुलिस की रेड पड़ गई है जंगल में और वो सारे शेर को वहां से उठा के ले जा रहे हैं। तो सारे लोग हंसने लगे वहां पे। उन्होंने कहा कि जब शेर को उठा के लेके जा रहे हैं तो तुम क्यों भागे जा रहे हो। सो ही सेड कि अगर पुलिस वाले मुझे पकड़ लेते हैं तो अगले 20 से 25 साल तो मुझे यही प्रूव करने में लग जाएंगे कि मैं शेर नहीं भैंस हूँ। तो दैट इज अ सटायर ऑन आर इंडियन लीगल सिस्टम, दैट पेंडेंसी ऑफ केस जो है हमारे कोर्ट्स में वो बहुत ज्यादा है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि 4.5 करोड़ केसेस आज भी हमारे कोर्ट्स में पेंडिंग है, ऑल द 3 कोर्ट्स। और एक जज ने अपने ऑर्डर में ये भी कहा था कि अगर अभी से कोई भी केसेस लॉज नहीं किए जाते हैं तो अगले 100 साल लगेंगे ये सारे केस को डिस्पोज ऑफ करने में और इनमें जजमेंट डिलीवर करने में। फिर हम देखते हैं कि जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर भी है वो भी बहुत जर्जर स्थिति में है। जैसे कोर्ट बिल्डिंग्स आर नॉट वेल मेंटेन्ड एंड वेल ऑक्यूपाइड। सो उससे भी क्या होता है कि एक मोरल जो होता है जुडिशियल ऑफिसर्स का और जो जुडिशियल फेटर्निटी है या जो बार एंड बेंच है उसको भी उनका मोरल बहुत डाउन होता है बिकॉज दे आर नॉट वेल इक्विप्ड, वेल अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर्स नहीं है हमारे कोर्ट में आज भी। मैन पावर की बहुत दिक्कत है, डिपोजिशन राइटर्स, प्यून्स, स्टोनोग्राफर्स, तो वो मैन पावर की भी बहुत कमी है जिससे जो जस्टिस डिलीवरी सिस्टम भी है वो बहुत डिले होता है। एंड वी वेरी वेल नो दैट जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मोरोवर पीडब्ल्यूडी के लिए भी जो कोर्ट्स कोर्ट रूम्स हैं या जो कोर्ट है वो फ्रेंडली नहीं है, वो वेल इक्विप्ड नहीं है। मोरोवर जब हम बात करें वैकेंसीज भी बहुत ज्यादा हैं हमारे कोर्ट्स में। इंडिया में एट प्रेजेंट 19 जजेस हैं पर मिलियन, EU में यही रेशियो 104 है। तो आप देखते हैं कि कितनी कमी है जजेस की हमारे यहाँ। और वुमेन रिप्रेजेंटेशन एज जुडिशियल ऑफिसर्स और जस्टिसेस भी बहुत कम है। 4 हाई कोर्ट्स तो इंडिया में ऐसे हैं जहाँ पे एक भी वुमेन जज नहीं है, तो दैट इज वेरी सैडनिंग। एंड अभी तक कोई भी वुमेन चीफ जस्टिस नहीं हुई है। सो दैट इज ऑल्सो अ वेरी नीड ऑफ द आर्ट एंड कंसर्न जो है एक रेज होता है हमारे जुडिशियल सिस्टम में। जब हम बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी की तो उसमें भी बहुत सारी दिक्कतें हमें देखने को मिलती है। ट्रांसपेरेंसी इन द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस इन हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट, जैसा कि मैं बताना चाहूंगा, अंकल जजेस सिंड्रोम नाम का एक जजमेंट दिया गया था इलाहाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें उन्होंने बताया था कि कैसे इलाहाबाद हाई कोर्ट में हर तीसरा आदमी या तो किसी का चाचा है या तो किसी का भतीजा है। तो इसे एक सिंड्रोम के रूप में बताया गया है कि जजेस अपॉइंटिंग जजेस जो कॉलेजियम सिस्टम है उस पर एक रिमार्क्स है। और जो सैंक्टिटी है जस्टिसेस की उसे भी मेंटेन की जानी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं 2018 में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा 5 सुप्रीम कोर्ट के जजेस आए थे बाहर और मास्टर ऑफ रोस्टर जो कि चीफ जस्टिस होता है उनके खिलाफ आए थे। एंड ही सेड कि ही इज डिवॉल्विंग द केस, जो भी केस वो दे रहे हैं दैट इज गिवन टू सम स्पेसिफिक जजेस। एंड उससे जो सैंक्टिटी है वहां उस समय चैलेंज में आई थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसा पहली बार हुआ था इतिहास में। तो उस सारी चीजों को भी मेंटेन करने की जरूरत है। मूविंग अहेड, अब हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन जो होनी चाहिए हमारे जुडिशियल सिस्टम में। उसके बाद हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन की, तो क्रिएशन ऑफ ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज हो सकती है जिससे हम वैकेंसीज को फिल अप कर सकते हैं। लॉ कमीशन की भी रिपोर्ट आई थी, रिपोर्ट नंबर 245 अगर आप पढ़ेंगे तो आप उसमें देखेंगे कि जो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज है उसकी बात की जाएगी, जैसा IAS IPS और IFS सर्विसेज में होता है, उस तरीके का एक कैरिकेचर बनाने की मांग की गई है। लीगल एजुकेशन हम देखते हैं बहुत रेवोल्यूशनराइज हो गया हमारी सोसाइटी में लॉ स्कूल्स के आने के बाद। जो 5 ईयर कंबाइंड इंटीग्रेटेड कोर्स है उससे एस्पिरेशनल लॉयर्स एंड जुडिशियल ऑफिसर्स निकल रहे हैं जो कि सिस्टम को एक तरीके से बहुत अच्छे से ट्रांसफॉर्म करने के उनका जिम्मेदारी है। बिकॉज जो लीगल एजुकेशन है हमारे यहाँ वो बहुत इंटरनेशनल लेवल से भी के लेवल पे आ गया है, तो वो जो नेशनल यूनिवर्सिटीज हैं, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज, वो बहुत अच्छे से उसे प्रोपेल कर रही है लीगल एजुकेशन को। अब हम बात करते हैं हम डीक्रिमिनलाइज कर सकते हैं पेटी ऑफेंसेस को, जो छोटे मोटे ऑफेंसेस हैं उसे डीक्रिमिनलाइज किया जा सकता है। एंड मोर ओवर उन सारी चीजों को एक डिफरेंट डिपार्टमेंट के थ्रू उसे पावर को डेलीगेट करके भी वो सारी चीजें की जा सकती हैं। एंड मोर ओवर हम लोग अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म जो है सेक्शन 89 ऑफ CPC
उसमें आप देखेंगे तो आर्बिट्रेशन, मीडिएशन, कंसिलिएशन एंड जुडिशियल सेटलमेंट्स के थ्रू, आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट्स के थ्रू भी हम ये सारी चीजें देखते हैं कि कैसे आर्बिट्रेशन, मीडिएशन एंड कंसिलिएशन कैन बी द न्यू थिंग इन आर लीगल सिस्टम, सो दैट द जस्टिस डिलीवरी सिस्टम है वो जल्दी हो और केस का भी जो निपटारा है वो जल्द से जल्द. मूविंग अहेड, वी कैन सी दैट हाउ डज our social institution like the legal system in our society is very important. I have two anecdotes. First is about the US patent law. So US ka jo patent law hai wo bahut hi purana hai. So US ka patent law is as old as it was first introduced in 1790s by Jeffrey Anderson, who is the brainchild behind the USA and the founding father of the USA. To aap dekhenge ki 1719 mein US ka patent law aata hai picture mein aur 1879 में थॉमस अल्वा एडिसन बल्ब का आविष्कार करते हैं. तो आप देखिए जब बल्ब का आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन करते हैं तो उन्हें उनके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को उसका स्टेट प्रोटेक्ट करती है. अब आप देखेंगे कि 1879 के बाद अमेरिका में एक सीरीज ऑफ चेंजेस आता है जहां पे बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स होते हैं थ्रू इन्वेंशंस एंड इनोवेशंस, बिकॉज आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टेट है. तो आप देखेंगे एक छोटा सा लीगल इंस्टीट्यूशन दैट इज द पेटेंट लॉज वो कितना बड़ा इंपैक्ट क्रिएट करता है हमारे सोसाइटी में, जिससे आप देखते हैं कि अमेरिका का जितना भी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स है और जितने भी जिस लेवल पे आज अमेरिका है इट इज वन ऑफ द कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स. और ये पेटेंट किससे मिल रहे थे, इट वॉज ओपन फॉर ऑल इररिस्पेक्टिव ऑफ योर क्लास, कास्ट, जेंडर. ये आप किसी भी तबके से हैं सोसाइटी में, आप अगर किसी चीज को इनोवेट करते हैं या किसी चीज का इन्वेंशन करते हैं तो यूएस की जो स्टेट है वो आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को प्रोटेक्ट करेगी. दूसरा सेकंड एनेक्डोट अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस इन आर सोसाइटी, एक मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है. मैं अभी फिलहाल अररिया में हूँ. अररिया एक छोटा सा जिला है बिहार में. मैं कोर्ट के बहुत नजदीक रहता हूँ तो मैं ऐसे ही एक दिन शाम में गया था तो एक अंकल मुझे मिले जो कि सिविल कोर्ट के एक स्टाफ थे. तो उनसे ऐसे ही बातें होने लगी और मैं जानना चाह रहा था आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कि हाउ वाज द फंक्शंस ऑफ जुडिशियल सिस्टम इन द पेंडेमिक टाइम एंड कैसा अररिया कैसा था एंड कैसी चीजें चल रही थी. तो ही सेड कि अररिया बहुत हाहाकार में था एंड कोर्ट के ना चलने के कारण भी बहुत डैमेजेस अररिया को फेस करना पड़ा. एंड ही सेड अ ब्यूटीफुल लाइन दैट स्टेड विद मी. ही सेड जब कोर्ट चलता है ना भैया तो पूरा अररिया दो पैसा कमाता है. दिस शोज द इम्पोर्टेंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस इन आर सोसाइटी एंड हाउ इट इज क्रिएटिंग अ इम्पैक्ट एंड हाउ इट इज मेंटेनिंग सच अ ह्यूज इम्पैक्ट इन आर सोसाइटी एंड हाउ इट इज क्रिएटिंग अ सोसाइटी अ मोर लिवेबल प्लेस फॉर ऑल ऑफ अस. अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि हर ख्वाब नए अरमानों को जगह दी है, हर ख्वाब नए अरमानों को जगह दी है भारत के न्याय प्रणाली ने, केवल प्रणाली होकर हम सबको जीने की वजह. धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद. यू गाइज वेर एन अमेजिंग ऑडियंस. थैंक यू सो मच एंड आई एम ओपन फॉर क्वेश्चंस. थैंक यू सो मच मिस्टर विवेक. एज फार एज आई कुड कनेक्ट इट वॉज वंडरफुल टॉक. यू डिड 100% जस्टिस विद योर टॉपिक. सो कीपिंग टाइम लिमिट्स इन माइंड वी हैव सम questions from our audience, so let's take them one by one. So the first question is from Miss Shubhi and she is basically asking ki kai baar aisa hota hai ki logon aur court ke beech mein ek lack of information ka misconfusion rehta hai which can be a major drawback of Indian legal system. So what are your suggestions on it and what are the solutions for this, Mr. Vivek? सो बेसिकली निश्चित रूप से जो एक गैप है वो हमारे समाज में है आज भी. इसी के लिए मैंने नालसा का उल्लेख किया था अपने स्लाइड में. तो डालसा जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो अथॉरिटीज हैं वो भी एक लीगल अवेयरनेस कैंप्स रन करती हैं थ्रू डिफरेंट. मैं डालसा में मैंने इंटर्न किया है तो आई हैव वर्कड विद डालसा फॉर अराउंड 15 डेज एंड आई हैव सीन कि हाउ डालसा इज प्रोवाइडिंग ग्रास रूट जस्टिस डिलीवरी सिस्टम थ्रू the legal education they are providing. I was मैं एक और छोटी सी बात बताना चाहूंगा. जब मैं डालसा में इंटर्न कर रहा था तो I went there and I interacted with आशा workers. So आशा workers को उनके rights and how they are working, मतलब उनको एक तरीके से motivate किया जा रहा था through the functions of डालसा.
सो ये भी चीजें हमें देखने की कैसे कैसे चीजें सिंप्लीफाई होती हैं थ्रू द फंक्शंस ऑफ द कोड दैट दे आर हैविंग. Okay, next question is from Ashish Raj, and he's asking, do you think our judiciary is out of reach of politics? Certainly, judiciary is out of, देखिए इसमें मैं एक बात कहना चाहूंगा, जो ऑफलेट हम चीजें देखते हैं कहीं ना कहीं मेरा पर्सनल भी ये चीज है और तो आपको ये चीज देखने को मिलेंगी कि जुडिशियरी भी एट टाइम्स becomes bit subjective when it comes to political matters. ऐसा मैं इसलिए कहना चाहूंगा क्योंकि आप आज भी सुप्रीम कोर्ट में देखते हैं कि जो थोड़ा पॉलिटिकल माइलेज वाला केसेस होते हैं that get listed very easily, but the cases which are of importance and the cases which need the most attention gets delayed. So हम ये चीज देखते हैं कि a bit of politicization भी उस चीज में होता है, but अगर हम प्रीवियसली देखेंगे इंदिरा गांधी टाइम्स में या उसमें तो एक सीरीज ऑफ हमें एक जस्टिस लीगल सिस्टम दिखता है जहां पे हम देखते हैं कि जैसे जैसे पार्लियामेंट की पावर बढ़ती है सुप्रीम कोर्ट की थोड़ी सी नीचे होती है और जैसे जैसे कोलिशन गवर्नमेंट्स आती हैं और ये सारी सिस्टम होती है तो थोड़ा सुप्रीम कोर्ट बलशाली हो जाता है तो ये तो लगा रहता है. बट द मेन इम्पॉर्टेंट फैक्ट इज कि जो सैंटिटी है जो भरोसा है आज भी दो लोग जब बीच चौराहे पे लड़ते हैं तो वो बोलते हैं मैं तुम्हें कोर्ट में देख लूंगा. क्यों बोलते हैं ऐसा? ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि उनको विश्वास है कि अगर हम जाएंगे तो हमारी जो सच है बात है वो बात को सुना जाएगा और उस बात पे जो हमें जस्टिस है वो हमें मिलेगा. तो दैट इज द केस. That's really great. Next question is from Mr. Shaurabh, and he's asking, activism is definitely a great step, but what about the overreach that occurs knowingly or unknowingly in the process? बहुत बढ़िया question है. See, हम judicial activism की बात करते हैं और judicial activism में मैंने भी बहुत सारे example दिए और आपके पास भी जैसे absolute liability की MC Mehta versus Union of India, so वो tort में हमारा ही दिया हुआ है. तो हम एक चीज देखते हैं कि ये पर्सपेक्टिव की बात है. एक पर्सपेक्टिव की बात है कि आप जिस चीज को एक्टिविज्म कहते हैं आप उस चीज को रिस्ट्रेन के रूप से भी देख सकते हैं. बट यू नो जो सिस्टम है जिस तरीके से सिस्टम बना हुआ है अगर जुडिशियरी नहीं रहेगी ना तो बहुत दिक्कत हो जाएगी. आज भी कोई भी छोटी मोटी इश्यूज जैसा सर ने भी बताया था पहले भी या कोई भी इश्यूज होते हैं तो हम कोर्ट को रुख करते हैं तो वो चीज भी हमें देखने को मिलता है. तो जुडिशियल रिस्ट्रेंट नो डाउट रहना चाहिए बट मोर ओवर जो एक्टिविज्म वाला पार्ट है वो सोसाइटी में जुडिशियरी बहुत अच्छे से प्ले कर रहा है और आई एम श्योर आगे भी करता आएगा. बट हाँ हमें कुछ चीजें देखनी होंगी. एक बाउंड्री बनाना होगा अपने आसपास और उस बाउंड्री में रह के बहुत अच्छे से काम करने की जरूरत है. सो थैंक यू सो मच मिस्टर निशान. एंड देयर इज अ मोर क्वेश्चन व्हिच आई वुड आस्क टू यू. ओके ओके. And which is, what is your personal experience with GSTS throughout your journey? Okay, so my personal experience with GSTS was phenomenal. I mean, you guys were truly helpful throughout the phase. And जब भी जरूरत पड़ी आप लोग थे हमेशा कॉल करके पूछते रहते थे कि कैसी चीजें जा रही हैं क्या चीजें हो रही हैं. So I am really grateful for you guys. And moreover, I would like to extend my warm gratitude to Manish sir. Sir, you are a magnanimous personality. And a very humble guy. आपने भी जो pre-talk में मुझे suggestions दिए and जो चीजें बताई वो it really helped me with this presentation. So this was my thing. And I believe that GSTS ने एक बात मुझे समझाई है कि there are one not one ways to do great. So that's it. Thank you so much, guys. Thank you so much. And congratulations for your talk being successful, Mr. Vivek.